तो पहले तो अटेम्प्ट में इतना नहीं था क्योंकि मैं सीरियस नहीं थी, तो मैं बाकी एस्पिरेंट्स को भी यही बोलना चाहूंगी कि दिस अ फेस फॉर प्रिपरेशन बिफोर प्रिपरेशन. तो उसमें ना अगर ये क्लियर नहीं होगा ना कि आरबीआई करना क्यों है या फिर कोई भी एग्जाम वो करना क्यों है, अगर वो ऑब्जेक्टिव के साथ आप रिलेट नहीं कर पा रहे, आपने ऐसे ही जंप इन कर दिया प्रिपरेशन से, तो वो ऑब्जेक्टिव अचीव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा. Hi guys, my name is Anuj Jindal. Welcome to my channel. Today I have a very special guest, Ms. Parveen, who has cleared RBI Grade B examination 2021. Now she has had a very interesting life, a very interesting story. Aap sabhi log usse relate bhi kar payenge. That is why we decided to have something offline, call her into the office and have a very candid and a very usual normal discussion with her about her lifestyle, her preparation strategies, her successes and failures in life, which are very important. तो हमें हमेशा लगता है, we always have this feeling that there are some people who have always been successful and who have not tasted failures in life, and therefore they do not understand what you as an individual are going through. But Parveen has gone through all of it. She has had a very long stint of successes and at the same time a very long stint of failures as well. So with that, let us start the interview. First of all, congratulations, Parveen, on getting selected after a long stint of failures. Thank you so much, sir. Before starting with the actual questions and answers, I want to have a brief idea about you. So if you can tell all the aspirants how you have progressed in your career after graduation, what all has happened, and then we will start with the specific questions related to RBI. Yes, sir. So I graduated way back in 2012. I have done a Bachelor of Business Studies from Shaheed Sukhdev College of Business Studies. And usse pehle I took up commerce only, commerce student thi. Fir 2012 ke baad I took up campus placement. So I was a senior business research analyst. I worked for 2.5 years. Fir uske baad I took up a job in the government of India. So I have been working here since 6 years. So total work is thoda average RBI aspirant or maybe the selected pool se bhi agar compare kiya jaye to mera experience 8.5 saal ka hai, which might be quite huge as compared with others. Right. तो उसके बाद then now I'm finally selected here. ये तो तुमने formal बातें बताई. Let me come to the real question. कि the move from the private sector to the government sector, what was the reason behind that, and now the move from CSEC to RBI, what are the reasons behind that? That is very important. Yes, I think I was learning a lot in my corporate sector job only, but maybe वो इतनी aligned नहीं थी as in के जैसे लाइफ मुझे चाहिए थी, जैसे मेरी फैमिली को चाहिए थी, तो मे बी द गवर्नमेंट सेक्टर सूटेड बी मोर. तो फिर उसके लिए प्रिपेयर किया, तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आई गेव अप दैट एग्ज़ाम CGL. तो CGL 2013 दिया था तो वो निकल गया था. देन इट मेड सेंस कि अच्छा ठीक है कि सब कुछ है, डेली PhD है, तो आई ज्वाइन दैट प्रोफाइल. फिर उसके बाद लगा कि मे बी कि RBI उससे भी ज़्यादा अलाइन होगा क्योंकि कॉमर्स बैकग्राउंड है, उससे रिलेटेड है, और बाकी भी ओवरऑल इट्स अ मोर प्रेस्टिजियस जॉब, तो इसलिए देन प्रिपेयर्ड फॉर RBI. तो RBI में हाउ डिड इट वर्क आउट, बिकॉज आई थिंक व्हाट हैपेंड बिफोर और सिंस टिल CSEC वाज दैट यू वर अ टॉपर इन 10th, एज यू वर टेलिंग मी टॉपर इन 12th, ऑलवेज बीन वन ऑफ द टॉप स्टूडेंट्स इन एनी यू नो एनीथिंग दैट यू पुट योर हैंड्स इन. क्लियर्ड CSEC CGL इन फर्स्ट अटेम्प्ट. तो उसके बाद जो फेलियर्स आए, हाउ डिड यू टेक इट? लाइक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज हर स्टूडेंट के लाइफ में वो अलग स्टेज पे आते हैं. सम स्टूडेंट्स फेस इट लेट्स से बिफोर 12th, बहुत ड्रॉपर टाइप होते हैं, बहुत एवरेज होते हैं, एंड देन दे सडनली पिक अप. और बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो 25-26 तक बहुत दे आर डूइंग वेरी वेल, एंड देन सडनली बर्न आउट होता है या फिर समथिंग हैपन्स एंड देन नथिंग इज वर्किंग आउट. सो आई थिंक समथिंग लाइक दैट हैपन्ड विद यू एट दैट टाइम. सो हाउ डिड यू टेक इट? दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड. जी, तो एज यू सेड के 10th में भी वही 92%, फिर 12th में भी 95%, फिर यहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी गई तो ऑल इंडिया रैंक 16, तो CGL भी फर्स्ट अटेम्प्ट पे निकल गया. तो ये सब हो रहा था, तो ऐसा नहीं था कि मतलब कि मुझे हमेशा हार्ड वर्क तो करना ही पड़ता था, ऑल द फैक्टर्स वर कमिंग इनटू पिक्चर, बट सब कुछ डूएबल ही था. मतलब कि ऐसा लगता था कि अगर कुछ सोच लिया है तो वो हो जाता है, इफ़ यू वर्क हार्ड फॉर इट यू कैन अचीव इट, क्योंकि इससे पहले जो भी सोचा तो वो हो ही रहा था.
Then 2 years into my job, I attempted RBI. So I wasn't too keen on attempting it क्योंकि मुझे अपनी present job तब उस time में अच्छी लग रही थी. But still gave it for the sake of it. For the sake of it भी दिया था, सिर्फ एक हफ्ता ही पढ़ी थी. जो कि कुछ बच्चे निकाल लेते, कुछ बच्चे बिना पढ़े भी प्री निकाल लेते, मे बी बैंक पी ओस या मे बी बहुत स्मार्ट होते हैं. मैं उनमें से नहीं थी, बट फिर भी मुझे सेटबैक लग रहा था कि ऐसे कैसे, ये कौन सा पेपर है जो निकल ही नहीं रहा है. फिर देन आई ऑल्सो डिड नॉट नो अबाउट UPSC उससे पहले, क्योंकि मुझे गवर्नमेंट जॉब का इतना नहीं था कि मुझे नहीं लग रहा था कि मैं ये करूँगी. बट देन आई केम टू नो कि नहीं, दे आर एग्जाम्स के, अच्छा ठीक है, कि जहाँ पर पीपल टेक अ ड्रॉप ईयर एंड प्रिपेयर फुल टाइम फॉर इट, तो ऐसा हुआ. और स्टिल मतलब इतना बुरा नहीं लगा था, ये लग रहा था कि हाँ निकलना चाहिए था, बट ये भी पता था कि पढ़ाई तो नहीं की है, हार्डवर्क तो नहीं किया है, तो फिर ऑब्जेक्टिव कैसे अचीव होगा. तो दैट वॉज माई फर्स्ट अटेम्प्ट. फॉर द सेकेंड अटेम्प्ट ऑल्सो, इन फैक्ट मतलब कि आई हैव गिवन, दिस वॉज माई फोर्थ अटेम्प्ट, और तीनों अटेम्प्ट में मेरा प्री भी नहीं निकला था. तो पहले दो अटेम्प्ट में इतना नहीं था क्योंकि मैं सीरियस नहीं थी. तो मैं बाकी एस्पिरेंट्स को भी यही बोलना चाहूँगी कि दिस इज अ फेज कॉल्ड प्रिपरेशन बिफोर प्रिपरेशन. तो उसमें ना अगर ये क्लियर नहीं होगा ना कि RBI करना क्यों है, या फिर कोई भी एग्जाम वो करना क्यों है, अगर वो ऑब्जेक्टिव के साथ आप रिलेट नहीं कर पा रहे, आपने ऐसे ही जंप इन कर दिया प्रिपरेशन से, तो वो ऑब्जेक्टिव अचीव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा. जो कि मेरे केस में तो हो ही रहा था, क्योंकि सेकेंड अटेम्प्ट में फिर भी मतलब कि मुझे था कि चलो क्लियर करते हैं, बट वो पेपर के आने से पहले कि अरे यार मतलब मैं क्या करूँ, इससे अच्छा तो मैं अपने इंटरेस्ट परस्यू कर लेती हूँ, वैसे वाला एटीट्यूड आ गया था. बट फॉर माई फाइनल अटेम्प्ट जो कि अभी क्लियर भी हो गया, तो उसमें मैं बहुत ज़्यादा सीरियस थी. तो आई थिंक कि वो सबके बारे में क्लियर होना चाहिए, लोगों का हो जाता है जो इतने सीरियस भी नहीं है, बट फॉर द जनरल और मतलब कि द ईजी वेज कि पहले ये रेडी कर लो कि अच्छा ठीक है कि भाई ये करना है, क्यों करना है, लिख के रखना है तो लिख के भी रख लो, बट इट शुड बी वेरी क्लियर. पर्सनली जो मतलब कि ऐसा फेलियर ऐसा लगा, तो फर्स्ट टू अटेम्प्ट्स में इतना नहीं लगा क्योंकि वही ऑब्जेक्टिव इतना सेट नहीं था. थर्ड में बहुत ज़्यादा लगा. तो थर्ड के बाद फिर जो मेरे वीक एरियाज थे उस पर पहले वर्क के लिए, मतलब कि स्ट्रैटेजी यही रहती थी कि भाई रोने धोने से तो क्या होगा, टेंशन लेने से भी क्या होगा, तो अगर कुछ करना है तो वो प्लान बनाना पड़ेगा तो हो जाएगा. तो कुछ इतना नहीं था कि मतलब कि बिल्कुल ऐसा रो रही हूँ या फिर बिल्कुल ऐसा हैरान परेशान हो गई हूँ. वो था कि मतलब कि लॉजिकल रहना है कि पेपर निकालना है, तो फिर उसके लिए फिर कुछ स्ट्रैटेजी, कुछ पर्सनालिटी में भी चेंजेस करने पड़ेंगे. तो डू वॉट एवर इट टेक्स, बट वही है कि पहले ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए कि भाई क्यों करना है, तभी वो एफर्ट्स आ पाएंगे, वरना आने बहुत मुश्किल हो जाते हैं. यू नो दैट रिमाइंड्स मी, आई एम रीडिंग नाउडेज, मेरे को एक बुक मिली थी कहीं पर बाय APJ अब्दुल कलाम. आई समहाउ डिड नॉट रीड इट बिफोर, बट मुझे मिली, मैंने पढ़नी स्टार्ट करी एंड आई रियली लाइक इट, हिज ऑटोबायोग्राफी. एंड एक पॉइंट पे उन्होंने बोला है वहाँ पर दैट डू नॉट प्लान योर लाइफ, लुक फॉर पर्पस इन लाइफ. आई थिंक दैट अलाइंस विद व्हाट यू आर सेइंग राइट नाउ, बिकॉज ही ऑलवेज लुक्ड फॉर अ पर्पस इन लाइफ एंड ही डिड नॉट प्लान इट. He did not plan it before that, he planned it after that. Sure. Ki, achha, this is my purpose, long-term objective, this is what I want to be or what I want to achieve. So when you really found that after your third attempt, after your third failure, I think that was the time when you found that purpose. Ki, yaar, ab ye nikalna hi nikalna, now it is too much. Now the water has gone over my head. And I think that was the time that you decided कि ये अब सीरियसली करना है. सो दैट इज व्हेन यू फाउंड योर पर्पस एंड देन द प्लानिंग वर्क्ड राइट. सो यू वर टेलिंग मी अबाउट क्वांट बिफोर वी स्टार्टेड विद दिस, दैट आफ्टर यू फेल्ड इन योर थर्ड अटेम्प्ट, दैट वाज द टाइम दैट यू रियलाइज्ड कि यार जो मेरे प्री अजम्पशंस थे या थिंग्स दैट आई टुक फॉर ग्रांटेड, दे वर एक्चुअली और दे माइट नॉट बी ट्रू. फॉर एग्जाम्पल, यू थॉट दैट आई एम गुड एट क्वांट, मैंने CGL निकाला है, मैंने टॉपर रही हूँ कॉलेज में, स्कूल में, एटसेट्रा एटसेट्रा, सो आई एम गुड एट इट. बट देन यू रियलाइज दैट प्रॉब्ली दिस इज नॉट इनफ फॉर एन एग्जामिनेशन लाइक RBI. हाउ डिड यू टेक इट एंड हाउ डिड यू चेंज योर स्ट्रैटेजी एंड योर प्रिपरेशन आफ्टर दैट, स्पेसिफिकली रिलेटेड टू क्वांट? बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स के ऐसे प्री कंडीशन या अजम्पशंस होते हैं एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्रेक दोज अजम्पशंस. उसको हम बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट, विच इज वेरी डिफिकल्ट फॉर अ लॉट ऑफ पीपल. तो आई थिंक दैट सेल्फ असेसमेंट वॉज गुड in you. So can you just talk a little bit about that so that the students can understand? जी, तो दिस
क्वांट का ऐसा था कि जो सेकेंड अटेम्प्ट था तो उसमें भी क्वांट काफ़ी टफ आया था. आई थिंक मतलब कि बहुत ही मार्जिनल सी कट ऑफ थी, शायद 2 पॉइंट समथिंग है कुछ. बहुत उस साल मतलब के आरबीआई की क्वांट कट ऑफ बहुत नीचे गई थी और मैंने तब भी वो क्वांट कट ऑफ को आई थिंक तब भी मेरे 9.5 या समथिंग आए थे. तो ऐसा मुझे लग रहा था कि अच्छा ठीक है कि भाई आरबीआई एग्जाम के अकॉर्डिंगली क्वांट मेरी काफ़ी सही है. और मतलब कि यही था कि फेज़ 2 पे ज़्यादा फोकस था और फेज़ 1 में भी जीके में ज़्यादा फोकस था. बट व्हेन जब थर्ड अटेम्प्ट में मार्क्स देखे, मार्क्स वर रिलीज, आई डिड नॉट क्लियर द कट ऑफ आई थिंक 4-5 मार्क्स और उसमें क्वांट का भी कट ऑफ रह गया 0.25 मार्क्स से. तो इमोशनल एस्पेक्ट तो मेरे ख्याल से शायद मेरा एक दिन रहा होगा मैक्सिमम कि अरे ये क्या हो गया, मतलब ऐसे भी हो सकता है क्या, बट उससे ज़्यादा नहीं था. उसमें फिर मुझे ऐसे क्लियर कट दिख रहा था कि ठीक है आई हैड एक्सेल्ड इन द पास्ट, बट ज़रूरी नहीं है कि आजकल के टाइम के हिसाब से या फिर जैसे पैटर्न चेंज हो गया है या फिर मे बी अब मेरा भी क्वांट से इतना क्योंकि डे टू डे में यूज़ नहीं होता. एंड ऑल्सो आई वॉज इन गिविंग एनी अदर एग्ज़ाम, तो ऐसा भी नहीं था कि मैं टच में हूँ. तो आई वेंट बैक टू बेसिस, मतलब बेसिक का भी बेसिक. आई वेंट बैक टू टेबल्स. सो आई हैव अ नेफ्यू हु इज इन स्टैंडर्ड 5th और वो भी टेबल्स लर्न करता था, तो उसकी बुआ भी टेबल्स लर्न कर रही होती थी. तो उसमें कुछ नहीं था, मैं बेसिक टू बेसिक पे गई. फिर से उसमें टाइम स्पीड डिस्टेंस टाइम वर्क वो सारे चैप्टर्स देखे, एप्स में जो क्वेश्चंस होते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस वो करती थी. अगर फेज 2 भी पढ़ रही होती थी कि अच्छा कुछ स्कीम्स वगैरह पढ़ रही हूँ, ESI का टॉपिक कर रही हूँ, FM कर रही हूँ, बट फिर भी ये था कि रोज़ क्वांट कुछ ना कुछ करना ही है क्योंकि अब कट ऑफ निकाले हैं. वन थिंग विच वर्क इन माई फेवर वॉज कि अब सेक्शनल टाइमिंग आ गया. इससे पहले जब मेरा 0.25 से रहा था उससे पहले सेक्शनल टाइमिंग नहीं था, तो मुझे ये भी कन्फ्यूजन होती थी कि भाई मैं आधा घंटा क्वांट पे लगा लूँ बट मे बी एवरेज स्टूडेंट इज स्पेंडिंग 20 मिनट्स, तो एम आई वेस्टिंग दोज 10 मिनट्स, या फिर मैं 15 मिनट लगा दूँ बट एवरेज बच्चा उससे ज़्यादा स्पेंड कर रहा है. तो वो एक आगे कि अच्छा ठीक है 25 मिनट्स हमारा क्वांट का टाइम है, तो जितना मे को भी 25 मिनट मिले, दूसरे कैंडिडेट को भी 25 मिनट, तो 25 मिनट है, तो उससे मेरी लाइफ ज़्यादा सिंपल हो गई. बट फिर भी ये था कि मतलब कि आई वेंट बैक टू क्वांट, आई ऑल्सो वेंट बैक टू रीजनिंग कि अच्छा ठीक है कि रीजनिंग भी करो. एंड ऑल दिस आई डिड बिफोर नोटिफिकेशन की, क्योंकि एक बार नोटिफिकेशन आ जाएगा तो इतना प्रेशर हो जाएगा, आपको करंट अफेयर्स करने पड़ेंगे, आपको रिविजन करना पड़ेगा, फेस टू करना पड़ेगा, पैटर्न चेंज हो गया तो फिर आपको और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी. तो जिससे भी मैं डरती थी, क्वांट रीजनिंग स्कीम्स FM में जो न्यूमेरिकल्स वाला पार्ट, वो सब मैंने नोटिफिकेशन से पहले किया और बहुत स्लो पेस में किया. जैसे क्वांट का तो मैं बता ही रही हूँ कि टेबल से स्टार्ट किया, तो चैप्टर में आने पे क्वेश्चंस करने में तो बहुत स्लो एंड स्टडी, कि कोई बात नहीं कि यू हैव ऑल द टाइम इन दिस वर्ल्ड, पर डर को निकालना है. तो व्हाट वाज योर रूटीन लाइक, वर यू डू यू थिंक लुकिंग बैक नाउ दैट यू वर कंसिस्टेंट इन योर प्रेप इन दोस 2 इयर्स, बिकॉज आई थिंक 19 के बाद सीधा 21 में दिया, राइट? जी सर, राइट. तो 19 दिया था, 19 इनफैक्ट 19 भी नहीं दिया ड्यू टू पर्सनल रीजंस, पर 19 में इतना पढ़ नहीं पाई थी, बट 2020 में तो बहुत ही डेडिकेटेडली एक साल पूरा पढ़ाई करी. हां जी सर, बिल्कुल. सो लुकिंग बैक, डू यू फील दैट कंसिस्टेंसी प्लेड अ वेरी बिग रोल इन एंश्योरिंग कि आपने जो भी प्रॉब्लम्स थी वो रिकवर करी उस टाइम पे? ट्रू सर, कंसिस्टेंसी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही होता था कि अगर दिन में 15 मिनट भी पढ़ लूं इट इज़ ऑल्सो फाइन, बट वो टच नहीं छूटना चाहिए. ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन मिस हो गया, दो दिन मिस हो गया, ज़्यादा नहीं मिस करना चाहिए, क्योंकि वो कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टच में रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. चाहे आप क्वांट का वो 10 मिनट का मॉक ही कर लो, एक मिनी मॉक कर लो, बट कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए. और वो वही था, क्योंकि अब मैं बहुत ज़्यादा क्लियर थी कि मेरे ऑब्जेक्ट के हाँ मुझे ये करना है, तो मुझे कभी भी ऐसा वेस्ट ऑफ टाइम नहीं लगता था कि अच्छा ठीक है कि मैं पढ़ाई कर रही हूँ, मैं वेस्टिंग ऑन टाइम. और ये भी था कि नोटिफिकेशन से पहले मैंने चिल भी कर रही थी, क्योंकि वंस अ नोटिफिकेशन कम्स तब आप कुछ और नहीं कर सकते, तो आपको बस पढ़ाई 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 करनी है. तो ये मुझे लगता है कि इट वर्क फॉर मी, कि अच्छा ठीक है मैं सीरियस पढ़ाई भी कर रही थी, एट द सेम टाइम आई वॉजेंट मिसिंग ऑन फैमिली मूवमेंट्स, ऑन फ्रेंड्स, मतलब कि सब कुछ कर रही थी. थोड़ा बैलेंस्ड अप्रोच था, क्योंकि मेरे लिए वो इम्पॉर्टेंट था. अगर वो मैं नहीं करती तो एक बार ऐसा हो सकता था कि भाई नोटिफिकेशन आई कि मैंने तो बहुत ही टाइम वेस्ट कर दिया है और लाइफ ही नहीं जी रही हूँ, वो भी इम्पॉर्टेंट है. तो नोटिफिकेशन से पहले थोड़ा बैलेंस्ड अप्रोच रखा था और फिर उसके बाद तो फोकस्ड ओनली पढ़ाई. आई थिंक दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट शी इज ब्रॉट अबाउट, दैट वर्क लाइफ बैलेंस जो हम बोलते रहते हैं, वी ऑफन टॉक अबाउट इट, बट आई थिंक वी डोंट अंडरस्टैंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ वर्क लाइफ बैलेंस. तो वर्क लाइफ बैलेंस में खाली ये नहीं होता है कि भाई 6 बजे ऑफिस से निकल गए तो घर आके लेट गए, बस दैट इज़ वर्क लाइफ बैलेंस. इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एन एग्जामिनेशन तो 15 मिनट 20 मिनट 1 घंटा 2 घंटा, वट एवर यू फील यू टेक आउट फॉर दैट,
you spend time on your hobbies. You were telling me painting kar liya, whatever your hobbies are. I think you did not stop doing those hobbies as well. So I think that's very important. So wo students ko samajhna chahiye, or especially the working professionals, they should take, you know, consider that. Okay, let's move into the preparation now. So phase one se pehle you talked about quant, thoda bahut reasoning vagera ki baat kari hai. What were the specific either sources or the methods that you followed for journal awareness? Because as you said, वहाँ पे बहुत ज़्यादा focus था, वहाँ पे score भी करना था. तो student का जो main doubt रहता है वो ये रहता है कि भाई notes बनाने या नहीं बनाने, और secondly याद कैसे रखना है, how to remember it. So what were your methods to overcome these two challenges? जी, so मैंने कभी भी life में खुद से notes नहीं बनाए, मतलब कि starting from my school level, college, कभी भी नहीं. कि अगर तब भी अगर class में हो रहा होता था तो बस note वो कर लिया, बट खुद से कभी, यानी कि बुक में जो लिखा हुआ है वो बुक में ही मार्क होगा. अगर कोचिंग इंस्टीट्यूट के हैं तो कोचिंग इंस्टीट्यूट का मटेरियल ही यूज़ करूँगी, उसमें मैं खुद से नहीं लिखूँगी. आई डो नॉट वॉन्ट टू वेस्ट टाइम अनलेस इट्स समथिंग लाइक के, जैसे कि फॉर GK स्पेसिफिकली आई फॉलोड स्पॉटलाइट ब्लाइंडली, क्योंकि ऐसा था कि अगर आप किसी और सोर्स को देखो तो वो कुछ ज़्यादा ही इलेबोरेट होते हैं, तो फिर रिविजन नहीं हो पाती, इतना ज़्यादा होता है कि आप खो ही जाते हो एक महीने का करते करते. स्पॉटलाइट इज़ समथिंग विच इज़ वेरी कंसाइज और बहुत अच्छे से उसमें दिया होता है, तो मतलब कि आई एम रियली थैंकफुल फॉर दैट के, एंड ऑल्सो अनुज सर ब्रिंग्स आउट इट फॉर फ्री, तो बहुत ज़्यादा सही चीज़ है. तो स्पॉटलाइट यूज़ किया था, और बाकी मैं नोट मेकिंग ऐसे सच अलग से नहीं लिखती, बट ये ज़रूर कर लेती कि जैसे कुछ भी टॉपिक है, जैसे मान लीजिए स्पॉटलाइट का किसी का मंथ का कर रही हूँ, बट मैंने वो कुछ उसको न्यूज़पेपर में पढ़ लिया, या फिर वेबसाइट पे कुछ एडिशनल पॉइंट्स आ गए जो कि वहाँ पर कवर्ड नहीं है, या फिर किसी भी स्टार्टिंग मटेरियल में जो कि वहाँ पर कवर नहीं है, तो वो उसी पेपर पर पेन से लिख लिया, ताकि मतलब कि मुझे बार बार मल्टीपल सोर्सेस ना रेफर करने पड़े जो है वो. मैनी पीपल मेक देयर ओन नोट्स, वो उनके लिए कम्फर्टेबल है, तो एज पर जैसे उनको सूट करता है वैसे कर सकते हैं. फॉर मी दिस वर्क कि अच्छा ठीक है कि भाई एक आपका कोर्स हो, एक आपका सोर्स होगा परमानेंट, और एडिशनल पॉइंट्स आप वहीं पर ही लिख लो. एंड व्हाट अबाउट रिमेंबरिंग ऑल दैट डेटा, ऑल दोस रिविजन वाज द वन दैट यू कॉल्ड. तो कितनी बार रिवाइज किया होगा, फॉर एग्जांपल लेट्स से जर्नल अवेयरनेस स्पॉटलाइट देखते हैं, तो व्हाट डू यू थिंक एंड व्हाट कैन यू रिमेंबर, कितनी बार रिवाइज किया होगा? मेरे इसमें शायद बाकी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स और बाकी सक्सेसफुल कैंडिडेट्स से थोड़ा अलग रहा होगा, क्योंकि मतलब कि मैंने भी मेजरली ऐसा सुना है. मैं भी ऐसे पहले सबकी वीडियोस देखती थी कि कितनी बार करते हैं, क्या करते हैं, तो एवरीबडी सेज फाइव सिक्स टाइम्स. आई गेट बोर्ड 5-6 times. मैं नहीं कर सकती एक चीज़ को वही पाँच छः बार. तो मतलब दो बार ही करती हूँ मैं. इनफैक्ट पीपल स्टिक टू द सेम सोर्सेस. अब मेरे साथ ये था कि जैसे कि मुझे सेम सोर्स के साथ भी बोरिंग लगने लग जाते कि ठीक है दो बार कर लिया, तो मे बी देन आई वुड सी MCQs by Neha ma'am, तो ऐसे करके वो सेम चीज़ कोई अलग फॉर्म में कर ले कि भाई कितना याद हुआ है कितना नहीं हुआ. बट फॉर द सेम सोर्स मतलब मैं बहुत बार नहीं पढ़ती थी. हाँ, बट वो अगर आप बहुत बार नहीं भी बोले तो भी 2-3 बार तो तब भी आपको हो ही जाएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन से पहले अगर आपने कर लिया, फिर जब वो रिलीज हुआ तब कर लिया, फिर पेपर से पहले आप करोगे, फिर जस्ट पहले आप करोगे, तो 3 बार तो फिर भी हो ही जाएगा. जैसे मैं कह रही हूँ कि मैं रिविजन से बोर हो जाते, स्टिल 3 times तो फिर भी हो ही जाता है. बट आई यू थिंक दैट रिविजन वर्क्स, 2-3 बार अगर कर लोगे या 5 बार कर लोगे, तो जो स्टूडेंट का डाउट रहता है कि सर याद नहीं हो रहा है, या फिर पहली बार पढ़ा था, नाउ आई एम ट्राइंग टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस बट आई सी दैट आई डोंट रिमेंबर एनीथिंग. पहली बार में तो नहीं होगी, क्योंकि थोड़ा डेटा इंटेंसिव है हमारा RBI, तो वो काफ़ी ये सब पिन पॉइंटेडली हमें ईयर्स और नंबर्स पूछ लेता है, तो वो मल्टीपल रिविजन तो करने पड़ेंगे. क्योंकि जहाँ बात मे बी डिस्क्रिप्टिव में भी ऑल्सो नंबर्स हेल्प यू, बट जैसे कि अगर हम बात करें कि कब वर्कआउट करता था बिना रिविजन के, एक बार पढ़ लिया कॉन्सेप्ट समझ गया, मे बी कॉलेज टाइम में कि जहाँ हमें कॉन्सेप्ट लिखने होते थे, या फिर और भी कोई एग्जाम होता होगा जहाँ हमारी कॉन्सेप्चुअल नॉलेज टेस्ट हो रही हो, तो वहाँ इट माइट वर्क, एक बार पढ़ लिया आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया आपसे हो जाएंगे. बट फॉर RBI स्पेसिफिकली कंसिडरिंग कि दैट दे कीप द पैटर्न एज सेम ओनली, तो रिविजन चाहिए होंगे, बिकॉज वी वॉन्ट दोज क्वान्टिटेटिव फिगर्स एंड ऑल, तो रिविजन तो मस्ट ही है. राइट. Let's come to the shock of descriptive, because you were mentioning that. How did you take it? Because let me be very clear to all the aspirants, she's not a UPSC aspirant. So, wo bahut ek bada difference hai, because this year we have seen majority of the students getting through being UPSC aspirants. So, how did you take that shock and how did you change your strategy after that?
जो मैं बात कर रही थी पहले कि नोटिफिकेशन से पहले जिन चीज़ों से मुझे डर लगता है मैंने उस पर वर्कआउट किया. वन थिंग आई मिस वॉज इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव. तो मैं तो डिस्क्रिप्टिव से भी फेयरफुल थी जब सिर्फ इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव हुआ करता था. तो आई ट्राइड अटेम्प्टिंग इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव पार्ट क्योंकि मुझे डिस्क्रिप्टिव क्योंकि कभी लिखना ही नहीं पड़ा था. दैट इज़ मेरा केस शायद से थोड़ा यूनिक होगा मे बी क्योंकि मैं कोई और एग्जाम अटेम्प्ट ही नहीं कर रही थी. तो बस RBI कर रही थी तो इसलिए कुछ जैसे डिस्क्रिप्टिव की भी प्रैक्टिस नहीं थी. तो इंग्लिश मैंने डर निकालने के लिए किया बट तो एज अ शॉक कर ही आ गया कि भाई अच्छा RBI को परवीन के लास्ट अटेम्प्ट में ही सब कुछ नई नई चीज़ें ट्राई करनी है. बट दैट वॉज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज क्योंकि वो सबके लिए न्यू था. तो इनिशियली जब नोटिफिकेशन आया तो वही वही मेरा इमोशनल एस्पेक्ट रहता है बट वो बहुत कम रहता है कि जैसे कि मे बी 1 घंटा या ज़्यादा से ज़्यादा 1 दिन के अच्छा ये क्या हो गया. फिर मैं बिल्कुल ऐसे लॉजिकल हो जाती कि नाउ आई नीड टू स्ट्रेटेजाइज नाउ आई नीड टू प्लान. तो वो मेरा ज़्यादा देर रह ही नहीं सकता. वो मुझे बिल्कुल ऐसे लॉजिकल फेज में मैं चली जाती कि भाई अब निकालना ये जो है सो है इट्स गिवन टू यू नाउ यू नीड टू वर्क अपॉन इट. तो वो 1 दिन रहा होगा. देन सर केम अप विद द वीडियो फटाफट से एंड ऑल्सो सम अदर सोर्सेज ऑल्सो सो दे केम अप विद वीडियो. सो उससे थोड़ा अश्योरेंस हो गया कि अच्छा ठीक है मतलब दे आर विद अस. एंड ऑल्सो ये चीज़ बार बार कही भी जा रही थी कि इट्स नॉट जस्ट फॉर यू इट्स फॉर एवरीवन. तो एक वो चीज़ हुई. और दूसरा क्योंकि मतलब मेरा ऑफिस भी थोड़ा सा तब हेक्टिक चल रहा था तो मैं प्री से पहले ऑल द नोटिफिकेशन केम बट फिर भी मैं डिस्क्रिप्टिव पे मैंने नहीं ध्यान दिया था कि भाई एक बार प्री निकालेंगे उसके बाद देखेंगे. तो एक बार वंस आई गेव द प्री फिर उसके बाद मैंने डिस्क्रिप्टिव मतलब इवन बिफोर द रिजल्ट केम क्योंकि मेरा लास्ट अटेम्प्ट ही था. तो फिर आई डिड नॉट वॉन्ट टू वेस्ट टाइम जबकि मुझे ये लगा भी था कि मेरा कट ऑफ नहीं निकलेगा. इवेंचुअली वो 18 मार्क्स ज़्यादा आ गए थे कट ऑफ से. तो ये सबके लिए एडवाइस रहेगी क्योंकि वो कुछ फर्क नहीं पड़ता 3-4 दिन में. अगर आपने ज्यादा पढ़ भी लिया नहीं भी निकला तो कोई बात नहीं नेक्स्ट टाइम के लिए काम आ जाएगा. बट अगर निकल गया और वो 3-4 दिन वेस्ट हो गए मतलब रिजल्ट आने से पहले तो बहुत ज्यादा लगेगी. फिर आपको लगेगा अरे मैं पढ़ लेता तो ये वो. तो रिग्रेट वाली चीज़ नहीं आनी चाहिए. तो पढ़ना शुरू कर दो चाहे आपको लगता है कि जैसे कि यूजली मतलब कि आई सी वीडियोस तो उसमें या फिर आर्टिकल्स में भी लिखा होता है कि मतलब कि इफ यू आर मीटिंग दीज मेनी मार्क्स स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर फेज 2. आई थिंक एवरीबडी शुड प्रिपेयर चाहे आप कितने भी मार्जिन से रह रहे हो. आपको पता है कि आप पूरा सेक्शन छोड़ के आ गए तो भी कर लो बस कर लो यू नेवर नो. तो वही तब फिर मैंने देखा कि अच्छा ठीक है. तब भी मतलब कि रिजल्ट आने तक भी मतलब कि मैं ऐसे कॉमन सोर्सेस देख रही थी कि जैसे कि इकोनॉमिक सर्वे बजट के वो वैसे भी लाइफ में आपके काम आ जाएंगे. तो आप भी कुछ ऐसा सा टॉपिक स्टार्ट कर सकते हैं कि अच्छा ठीक है इकोनॉमिक सर्वे बजट तो बोरिंग भी नहीं लगता. तो वैसा कुछ कर सकते हैं कि अच्छा ठीक है कि क्योंकि बहुत ज़्यादा आप डिफिकल्ट टॉपिक ले लोगे तो मन भी नहीं लगेगा कि पता नहीं क्लियर होना भी है फिर नहीं क्या पढ़ रहे हैं हम. तो तब वो कर रही थी. बट जब वो इकोनॉमिक सर्वे बजट भी पढ़ी थी तो देख रही थी अच्छा डिस्क्रिप्टिव में ये पॉइंट्स उठा के लग सकते हैं. इकोनॉमिक सर्वे में तो बहुत अच्छे पॉइंट्स होते हैं जो कि हम अपने डिस्क्रिप्टिव आंसर्स में यूज़ कर सकते हैं. तो तब वेन तो ऐसा अप्रोच था. एंड देन जब रिजल्ट आ गया कि भाई प्री क्लियर हो गया तो कुछ भी पढ़ती थी तो यही होता था कि इसमें ये पॉइंट कॉमन सा है ये वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में बात कर रही है फार्मर्स के बारे में बात कर रहे हैं ऐसा कुछ क्वेश्चन आ सकता है ये समय में तो ये हम ये वाला फैक्ट यूज़ कर सकते. तो बैक ऑफ द माइंड रहता था और मैं उसको नोट डाउन करके रख लेती थी कि एग्ज़ाम से 1 दिन पहले पढ़ लूँगी. वो मतलब कि पर्सनल चॉइस है कि आप लिख के रखना चाहते हो एक्सेल में लिखना चाहते हो एवरनोट में लिखना चाहते हो. बट लिख के रखने से फ़ायदा रहता है कि बिकॉज यू रीड सो मच इतना सब कुछ हमें पढ़ना है तो फिर इतना याद नहीं रहेगा. तो दो स्पेसिफिक पॉइंट्स कैन बी रिमेम्बर्ड. ऑल्सो ये है कि जो मॉडल क्वेश्चंस एंड आंसर्स वो एक बार प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए. जैसे मैंने आपकी वीडियो देखी थी तो उसमें सर ने क्या किया था कि ये क्वेश्चन है और उसका मतलब लाइव ही कि उसका हम ये पॉइंट्स कर सकते हैं. स्ट्रक्चरिंग पे सर ने बहुत फोकस किया था विच आई रियली इम्प्लीमेंटेड कि भाई कुछ भी क्वेश्चन है तो उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में सोचना चाहिए वो लिखना चाहिए. और कुछ क्वेश्चंस ना आप टाइप करके भी देख लो क्योंकि अगर सीधे एग्जाम वाले दिन करेंगे तो मे बी आपको अपनी टाइपिंग स्पीड पे विश्वास हो बट तब कीबोर्ड ऐसा निकल जाए तो मतलब कि देयर इज नो हार्म. इट डजंट टेक मच ऑफ अ टाइम कि मतलब ये अगर 1-2 क्वेश्चंस भी के आंसर्स आप टाइप करके देखोगे तो उससे कॉन्फिडेंस काफी बढ़ जाएगा. राइट अगर उतना भी टाइम है तो बस सोच लो क्या पॉइंट्स करने. अगर उतना भी टाइम नहीं है तो ठीक है मन में कि अच्छा ठीक है कुछ तो मतलब कि वही थोड़ी हैबिट बिल्डअप हो जानी चाहिए कि ये क्वेश्चन आएगा तो मैं ये सोच सकती हूँ
थोड़ा ज्यादा टाइम है तो लिख के देख लो और ज्यादा टाइम है तो टाइप करके देख लो राइट कुछ तो कर मेक लो सेंस ऑफ कोर्स बिकॉज एग्जाम में टाइप करना है तो पहले तो प्रैक्टिस होनी चाहिए यू शुड हैव दैट काइंड ऑफ अ मॉक ठीक है डिस्क्रिप्टिव फिर से थोड़ा सा बाद में उठाएंगे लेट्स मूव टू फेज टू नाउ बिकॉज आई थिंक यू हैव स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम चाहे वो 2013 के बाद 13 टू 18 वाला टाइम रहा हो यू मस्ट हैव स्टडीड फॉर फेज टू बिफोर एंड योर बैकग्राउंड हैज ऑल्सो बीन सच थोड़ा सा फाइनेंस मैनेजमेंट का रहा है सो वॉट वॉज द स्ट्रैटेजी ओवरऑल मेथड दैट यू फॉलोड टू प्रिपेयर फॉर फेज टू डिविजन किया होगा तुमने कि गवर्नमेंट स्कीम एक एरिया है एनुअल सर्विस एक एरियाज हो गया ESI का स्टैटिक एक एरिया हो गया सो वॉट वॉज द ओवरऑल प्लान दैट यू मेड टू प्रिपेयर फॉर फेज टू सो आई फोकस ऑन लो हैंगिंग फ्रूट्स स्पेशली कि मतलब मैनेजमेंट मैंने पहले भी पढ़ा हुआ था और वो स्टैटिक भी रहता है कि ऐसा नहीं कि जो मैंने 2017 के अटैम्प्ट में कुछ भी पढ़ा होगा तो वो 2020 वाले अटैम्प्ट में आउटडेटेड हो जाएगा तो वो जो स्टैटिक टॉपिक्स है मैं उसको ही नोटिफिकेशन आने से सबसे पहले मतलब नोटिफिकेशन नहीं आए तो सबसे पहले स्टैटिक टॉपिक्स उठाओ क्योंकि वो आउटडेटेड नहीं होंगे तो उसमें भी मैनेजमेंट आई रियली फॉलो योर अप्रोच एक आपने वीडियो में बताया था कि वेन एवर यू स्टडी ना तो एक दिन में या फिर जैसे भी प्लान करने एक टफ चीज़ उठाओ एक ईजी चीज़ उठाओ सो आई रियली फॉलो डैट कि जैसे कि अगर क्वांट से डर लगता है तो आधे दिन क्वांट हो रहा है तो आधे दिन थोड़ा ईजी टॉपिक मैनेजमेंट जो पता है कि हाँ मैं कर लूँगी तो ऐसा अप्रोच करके मैं स्टडी करती थी और बाकी हाँ डिवाइड किया था कि जिसके मैनेजमेंट मुझे था कि हाँ नोटिफिकेशन से पहले पूरा कवर्ड रिवीजन भी एक दो बार हो जाए और फाइनेंस का ऐसा था कि ऑल्दो माय बैकग्राउंड बट स्टिल सम टॉपिक्स लाइक डेरिवेटिव्स एंड ऑल वो थोड़ा न्यूमेरिकल वाला पार्ट वो हमने नहीं पढ़ा था तो वो उसको थोड़ा धीरे मतलब कि मेरी ये अप्रोच रहती थी कि जो टॉपिक से डर लग रहा है या फिर टफ है तो उसको स्लोली कर लो बट एक बार तसल्ली से कर लो जैसे ESI की भी स्टैटिक टॉपिक्स एंड ऑल दैट आई कवर मैंने ज़्यादातर करंट अफेयर्स पोस्ट नोटिफिकेशन के लिए रखा था बिकॉज फॉर मी द सिलेबस लुक इमेंस कि अच्छा ठीक है कि भाई बहुत सारा है तो मैं सब कुछ तो नहीं कर पाऊँगी तो स्टैटिक पार्ट पहले कर लो करंट अफेयर्स बाद में कर लो उसमें भी ये था कि पता था कि जिसके PIB से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं तो वो मनीष सर की वीडियोस PIB 247 देख ली और जैसे कि इकोनॉमिक सर्वे पीपल से कि अच्छा ठीक है कि भाई ज़्यादा पढ़ना चाहिए कुछ चैप्टर्स तो पढ़ने चाहिए मैंने से वो PIB की वो जो समरी आती है 15 पेजेस की बस वही की थी तो आई थिंक दैट वाज सफिशिएंट कभी कभार हम ना कुछ ऐसे ज़्यादा पढ़ा चढ़ा कर बोल देते कि अच्छा ठीक है कि नहीं ये अच्छे से करना है आई रिमेंबर वन ऑफ मनीष सर्स वीडियोज ही सेज कि इस वाले टॉपिक की इतनी ही औकात है इसको इतना ही करना चाहिए तो दैट मेक सेंस दैट एक्चुअली मेक सेंस कि अच्छा ठीक है कि हम सोचे कि नहीं हम तो कवर टू कवर इकोनॉमिक्स फिर सिर्फ हम इकोनॉमिक सर्वे ही कर पाएंगे फिर हम कुछ और नहीं कर पाएंगे तो भाई के कोई भी टॉपिक करो तो थोड़ा अगर टफ लगता है तो उस पर ज़्यादा टाइम दे दो ठीक है तसल्ली कर लो बट फिर भी गिव योरसेल्फ अ टाइमलाइन कि अच्छा ठीक है कि भाई ये इसको इसमें एक दिन से ज़्यादा नहीं देना दो दिन से ज़्यादा नहीं देना तो टाइमलाइन फिक्स करके और मतलब कि मेरा ऑल्दो आई एम अ मेथोडिकल पर्सन बट फिर भी मैं क्योंकि सिलेबस ज़्यादा था नोटिफिकेशन आ नहीं रही थी तो थोड़ा मेरा वैसा मिक्स मैच चलता था कि आज ये पढ़ने का मन है ये कर लो ये नहीं है बट ब्रॉडली ये था कि स्टैटिक और जिन चीज़ों से डर लगता है वो पहले कर लो करंट अफेयर्स पोस्ट नोटिफिकेशन करो आई थिंक दो पॉइंट्स बहुत अच्छे तुम्हारे डिस्कशन से निकल के आए हैं हमारे बात से कि नंबर वन जो मैं बहुत स्टूडेंट्स को बोलता रहता हूँ कि स्टैटिक पहले कवर कर लो करंट अफेयर्स कीप इट फॉर लेटर बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं व्हेन दे स्टार्ट विद देयर प्रिपरेशन दे स्टार्ट विद करंट अफेयर्स एंड दे गेट स्टक इन दैट साइकिल वो एक विशेष साइकिल क्रिएट हो जाता है कि यार PIB रोज ही करना है सो वन ईयर लेटर दे रियलाइज दे जस्ट डन विद PIB और वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे सो नाउ दे स्टक इन दैट साइकिल सो दिस इज़ वन थिंग दैट यू ब्रॉट आउट वेरी क्लियरली और बहुत इंपॉर्टेंट है आई थिंक सारे एस्पिरेंट्स के लिए कि पहले स्टैटिक कवर्ड होना चाहिए एटलीस्ट 60-70% तो कवर्ड होना चाहिए एंड द सेकेंड पॉइंट दैट यू क्लियर आउट जो बहुत सारे एस्पिरेंट्स और स्टूडेंट्स जो क्लियर कर जाते हैं दे डोंट से इट आई मीन वेरी ऑनेस्ट हेयर कि भाई जिसकी जितनी इम्पोर्टेंस है उसको उतनी ही इम्पोर्टेंस दो फॉर एग्जाम्पल नाबार्ड में आई रिमेंबर वेरी क्लियरली योजना कुरुक्षेत्र के पीछे स्टूडेंट्स पागल हैं कि सर योजना नहीं मिली कुरुक्षेत्र नहीं मिली योजना की पिछली एक साल में एक भी एडिशन ऐसा नहीं आया है विच इज़ कनेक्टेड विद रूरल डेवलपमेंट और एग्रीकल्चर तो वो क्यों दें हम वो क्यों पढ़ें इट इज़ नॉट गोइंग टू बी आस्क्ड इन द एग्जाम बट इवन देन स्टूडेंट्स आर क्रेजी अबाउट इट कि नहीं सर वो पढ़ना है वो पढ़ना है वो पढ़ना है
it is not going to be asked, so don't waste time on it. True. Similarly, economic survey, yes, it is important for your understanding, but वहाँ से questions नहीं आते बहुत ज़्यादा, indirectly use होगा, right? तो indirectly वहाँ पे जो pointers हैं वो descriptive में कहीं ना कहीं they will help you. Also जब हम एक ही source को बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं ना, तो it creates a trouble for us कि अच्छा ठीक है, अब हमने इतना पढ़ लिया तो क्या retain होगा, क्या हम use करेंगे, but जब आप उसको concise form में पढ़ते हो then it makes your life easier कि अच्छा ठीक है, इतना ही पढ़े, इसमें से ये points use कर सकते हैं, तो वो ओवरऑल ईजी हो जाएगा. एंड सेकेंडली अनदर थिंग दैट आई लाइक टू मेंशन इज कि ट्रस्ट योर सोर्सेज कि अच्छा ठीक है कि भाई अगर मतलब कि अनुज जिंदल सर हैज़ कम अप विद दिस थिंग या फिर कोई और कोचिंग इंस्टीट्यूट ये लेकर आया और आप उसको फॉलो कर रहे हो, अगर आप बहुत ज़्यादा सोचोगे ना कि नहीं मैं ये भी कर लूँ वो भी कर लूँ, नहीं मैं बुक भी पढ़ लूँ, तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि वैसे ही सिर्फ इतना करना भी टेक्स टाइम एंड ऑल्सो यू कीप ऑन फॉरगेटिंग, तो रिविजन भी करना है, फिर करंट अफेयर्स तो रोज़ के रोज़ करने हैं. तो आई थिंक बहुत सारा आप मतलब लोग कर लेते होंगे, बट मुझे लगता है कि ज़्यादा ऐसा मत करो कि अच्छा ठीक है कि इस सोर्स से भी कर लो, सेम टॉपिक आप 500 से कर लो, डजंट मेक सेंस कि ठीक है आपने थोड़ा ब्रॉडली देख लिया कि अच्छा ठीक है मैं इस सोर्स से करूँगी एंड आई स्टिक टू इट, देन हैव कॉन्फिडेंस इन इट. कुछ भी इतना वो कुछ स्कूल का तो एग्जाम है नहीं कि भाई एनसीईआरटी का ये चैप्टर कर लिया उसी में से क्वेश्चन आ जाएंगे, वैसा बिल्कुल नहीं है. आप कहीं से भी करोगे उसमें से आ भी सकते नहीं भी आ सकता, बट अंडरस्टैंडिंग बिल्ड कर लो और ट्रस्ट करो कि अच्छा ठीक है कि अब मैंने यहाँ से कर लिया, ठीक है आई एम डन विद इट. या हो सकता है वो 90% हो, 100% ना हो, बट आई थिंक दैट्स इनफ. यू डोंट हैव टू कवर 100% ऑफ एवरीथिंग, उतना एग्जाम में भी नहीं लाना है तुम्हें. जी वो 375 में से 375 मार्क्स तो लेकर नहीं आने हैं ना, तो बस कट ऑफ निकालने हमने. लेट्स कम टू द इंटरव्यू नाउ, बिकॉज आई थिंक तुम्हारा इंटरव्यू काफी इंटरेस्टिंग रहा होगा. टू टेल ऑल द स्टूडेंट्स, इनके स्कोर भी काफी अच्छे हैं, 60 ऑन 75, दैट्स अ गुड स्कोर. So, how did it go? How did you practice for the interview, number one? What all aspects did you have in mind ki yaar interview mein kya kya pucha ja sakta hai? How did you strategize again? Because bahut sare students interview ke paas aake confused ho jate hain and they blindly start following other people. Ki yaar wo UPSC wala hai, people, they are asking him questions from international relations, I'll also cover international relations. Of course, it is not going to be asked if you don't have that background. So, How did you divide your prep and how was the final interview like? तो सबसे पहले तो मैंने ट्रांसक्रिप्ट ही देखी बिकॉज दैट इज़ ईजिली अवेलेबल ऑनलाइन ऑन टेलीग्राम एंड अदर चैनल्स, तो वहाँ से आप ट्रांसक्रिप्ट देखो सबसे पहले, सो दैट यू गेट एन आइडिया कि किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं. इनफैक्ट फॉर प्री एज वेल एज फेज टू ऑल्सो आप वो देख लो कि मतलब कि इफ़ यू आर स्टार्टिंग फॉर द प्रिपरेशन फ्रॉम द स्क्रैच, तो सबसे पहले तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लो, उसका लेवल देख लो. सिमिलरली इट गोज विद द इंटरव्यू कि आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पर थोड़ा ऐसा नॉर्मल पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, थोड़े ऐसा डेटा पॉइंट्स भी कभी कभार पूछ लेते हैं, तो इट्स अ मिक्स ऑफ एवरीथिंग. एंड और प्लस जैसे सर ने कहा कि उसमें ये देखो कि काफ़ी सारे ट्रांसक्रिप्ट्स में ये भी लिखा रहता है कि बैकग्राउंड क्या है पर्सन का, तो फिर अगर उसने अगर साइकोलॉजी पढ़ी हुई है तो इसीलिए उससे साइकोलॉजी के क्वेश्चंस पूछे हुए हैं. तो ये याद रखिए कि मतलब कि जो आपका बैकग्राउंड है, मोस्टली क्वेश्चंस 99% ऑफ द चांसेस आर कि वहीं से ही पूछेंगे, वो कुछ ना कुछ किसी तरीके से आपकी वर्क प्रोफाइल, एजुकेशन बैकग्राउंड या फिर करंट हैपनिंग से कुछ वहाँ से रिलेटेड होगा बिल्कुल आउट ऑफ द ब्लू. तो मतलब मैंने तो ऑलमोस्ट नील क्वेश्चन ही देखे हैं किसी से पूछा. सो ऐसा था कि फेज टू जब हो गया था तो मैंने उम्मीद नहीं की थी कि आई क्लियर इट, तो इसलिए तब तक तो मैंने इंटरव्यू प्रिपरेशन स्टार्टिंग किया था. जब रिजल्ट आया भी कि पता चल गया कि हाँ जी क्लियर हुए, तो आई अज्यूम्ड इट कि मेरा कट ऑफ पे ही रहा होगा. तो मेरे माइंड में स्टार्टिंग से ये था कि नहीं मुझे इंटरव्यू में एक्सेल करना पड़ेगा तभी मेरा क्लियर होगा. ऑल्सो इट वॉज माई लास्ट अटेम्प्ट, तो मतलब कि बस इंटरव्यू लास्ट स्टेज ही है, तो आई गेव इट इन ऑल कि अच्छा ठीक है कि मुझे जितने भी अच्छे तरीके से हो सके उतनी अच्छे से करना है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई लुक्ड एट द ट्रांसक्रिप्ट्स कि क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे हैं ताकि आइडिया लगे. फिर ब्रॉडली आपके ये सोर्सेस रहते हैं कि आपको तब मतलब कि आई हैड लेफ्ट रीडिंग न्यूज़पेपर्स, आई लाइक रीडिंग न्यूज़पेपर्स, बट क्योंकि प्रिपरेशन करना था तो मुझे लगता है कि कोचिंग का मटेरियल जो करंट अफेयर्स बेस्ड है दैट इज़ मोर रेलिवेंट एज अगेंस्ट न्यूज़पेपर. लुक करते भी हैं, सप्लीमेंट कर लो तो और भी अच्छा है, बट मैंने छोड़ दिया था क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पा रही थी एक टाइम पे. ऑल्सो आई वॉज वर्किंग, तो मैंने न्यूज़पेपर को फिर से पिकअप किया आफ्टर द रिजल्ट के अच्छा ठीक है करंट अफेयर्स के लिए न्यूज़पेपर इज़ अ मस्ट. फिर उसके बाद आरबीआई का एक आता है फंक्शंस इन वर्किंग पीडीएफ,
तो वो भी आपको करना ही पड़ेगा सो डैट यू बिकम क्लियर विद फंक्शन. अब ये है कि ओवरऑल प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी में ऐसा है कि आप करोगे बहुत कुछ और आपको लगेगा अरे इसमें से तो आया नहीं, मैं तो ये पढ़ा था ही नहीं, बट अनकॉन्शियसली इट हेल्प्स यू क्योंकि वो कैलकुलेटेड गेसेस भी आपको बहुत बार मारने पड़ते हैं, चाहे वो प्री हो मीन्स हो, इंटरव्यू में भी आपको कैलकुलेटेड एस्टिमेट्स लगाने पड़ सकते हैं. तो यहाँ पर कवरेज ऑफ सोर्सेज इज इम्पॉर्टेंट. मे बी उससे डायरेक्टली कुछ भी नहीं पूछेंगे, मुझसे तो करंट अफेयर्स का कुछ भी क्वेश्चन नहीं पूछा था इंटरव्यू, बट इट बिल्ड्स अप योर कॉन्फिडेंस, तो फिर इसलिए कवर करना इंपॉर्टेंट है. ये कर लीजिए आप. फिर RBI की वेबसाइट में मतलब कि स्पीचेस वगैरह है, थोड़ी स्टैटिक चीज़ है बैंकिंग वगैरह के नॉलेज, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो आप बायोडेटा फॉर्म भरोगे तो उसका एक एक वर्ड पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है. तो सोच लो मतलब कि एक बार ये आप सोचोगे, एक बार किसी और फ्रेंड को बोल दो, एक बार किसी टीचर को बोल दो कि वो देख लें, या फिर आप खुद एक हफ्ते बाद फिर से क्वेश्चन करोगे तो फिर से नए क्वेश्चन निकल के आएंगे. तो अपना बायोडेटा तो बहुत ही अच्छे से करना है, उसका एक एक वर्ड के ऊपर आप सोचोगे पूरा वो सब्जेक्ट है आपके लिए, आप तो रीड थ्रू इट. कि अगर आपने मार्केटिंग वर्ड भी कर लिया तो मार्केटिंग की फिर वो पूरी किताब देख लो. मतलब देखने से ये मतलब है कि अच्छा ठीक है बेसिक्स आपको पता होना चाहिए, रीसेंट क्या हुआ है तो सब आपको पता होना चाहिए. तो वो था. और उसके अलावा कि भाई के जिसके हम फीस टू और पी में बोलते हैं कि ठीक है प्रिपरेशन तो होगी, मॉक्स आर इम्पॉर्टेंट. सिमिलरली फॉर इंटरव्यू ऑल्सो के मॉक्स मैंने तो बहुत ही ज़्यादा मॉक्स दिए, मैंने एवरेज स्टूडेंट से ज़्यादा ही दिए हैं क्योंकि मेरे साथ ये था कि मैंने बहुत टाइम से इंटरव्यू फीस ही नहीं किया था. मतलब कि 18 के 6.5 ईयर्स पहले मैंने एक इंटरव्यू फीस किया था, वो भी बहुत मतलब कि वो भी सिर्फ एक लौता ही इंटरव्यू था. तो इसलिए आई वॉन्टेड टू गेट एन एक्सपीरियंस फिर से, क्योंकि 6.5 ईयर्स में बहुत कुछ और कर लिया तो आई डोंट नॉट नो कि अच्छा ठीक है कि ऐसे क्या होगा. और RBI का इंटरव्यू तो वैसे ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर जो वेरिएशन ऑफ मार्क्स है वो काफ़ी ज़्यादा रहते हैं. पीपल गेट सिंगल डिजिट मार्क्स ऑल्सो एंड दे क्लियर ऑल्सो, बट और मतलब 75 का इस बार था तो आई थिंक 72-73 तक भी हाईएस्ट गए हैं. तो रेंज काफ़ी ज़्यादा है, ऐसा नहीं कि सबको एवरेज मार्क्स मिल जाएंगे, वैसा नहीं है. वो आपकी परफॉर्मेंस भी इसलिए आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर ही है, तो इसलिए इट मेक्स इंटरव्यू ऑल द मोर इम्पॉर्टेंट. तो मैंने मॉक्स भी दिए थे और मॉक्स के बाद ये था कि अच्छे ठीक है कि भाई जो भी आपको फीडबैक मिलता है उसको वही कि इमोशनल एस्पेक्ट आप जितना कम कर सको ना पूरी प्रिपरेशन में उतना बढ़िया होगा. कि भाई दिल पे नहीं लेना कि अरे नहीं मैं तो इतना अच्छा हूँ, इसने ये मॉक इंटरव्यू में ऐसे कैसे बोल दिया, वो सब नहीं चाहिए. जो पॉइंट्स बोलने के अच्छा ठीक है अगर आप किसी के साथ रिलेट भी नहीं कर पाते तो उसको छोड़ो ठीक है, बहुत ज़्यादा ऐसा टाइम वेस्ट मत करो. तो वो था कि मुझे जो भी मतलब कि आंसर टुक माई मॉक इंटरव्यू देखते हैं, उन्होंने ये बोल था कि स्ट्रेस इंटरव्यू हो सकता है, तो मतलब कि आई वॉज प्रिपेयर कि अच्छा ठीक है कि ये हो सकता है मेरे साथ. फिर जिस सर ने मुझे स्ट्रक्चर के बारे में बोला था कि अच्छा ठीक है कि आंसर शुड बी स्ट्रक्चर, तो ऐसी जिस भी मॉक में आपको जो भी पॉइंटर्स मिल रहे हैं तो उस पर वर्क अपॉन करो. फिर नेक्स्ट मॉक में दो, फिर अगर फिर से वो रिपीट हो रही है मिस्टेक तो नहीं होनी चाहिए. इवेंचुअली योर टारगेट इज टू एलिमिनेट दोज वीकनेसेस. एंड ऑल्सो कि इसमें भी अप्रोच सबकी डिफरेंट हो जाती है, कि अब ऐसा नहीं कि आप किसी का स्ट्रैटेजी वीडियो देख रहे हो उसने तो भाई 5-6 मार्क्स लिए थे मैं भी 5-6 लूँगा, ऐसा नहीं है. जिसने 0 मार्क्स लिए उसका भी सिलेक्शन हुआ है ठीक है. तो इट डिपेंड्स अपॉन यू कि आप किसके साथ कंफर्टेबल हो, बट वही है कि आपको मतलब कॉन्फिडेंस आना चाहिए. वो कहते हैं ना दिल की तसल्ली, दिल की तसल्ली सबसे इंपॉर्टेंट कि हाँ जी कि मेरे को लगता था ये सोर्स इंपॉर्टेंट मैंने कवर कर लिया है वैसे सा. और एक चीज़ ये थी कि जिसके लोग कहते कि फाइनेंशियल न्यूज़पेपर पढ़ लो, मेरे पास नहीं था टाइम, बट आई रियलाइज कि इंडियन एक्सप्रेस भी काफ़ी कुछ वो कवर कर लेता है. एंड तनी मैम केम अप विद दोस RBI 247 के लेक्चर्स, तो वही कि मतलब कि कवर सब भी करें. किसी को वो मिंट से कवर करना अच्छा लग रहा है, किसी को बिजनेस स्टैंडर्ड से, कोई वीडियो देख रहे हैं, कोई RBI की वेबसाइट से, वो सेम चीज़ है, आपकी मर्जी आप कैसे कवर करना चाह रहे हो. राइट राइट. तो फाइनल इंटरव्यू में व्हाट आर द क्वेश्चंस लाइक, कैन यू टेक अस थ्रू द क्वेश्चंस, सम ऑफ द क्वेश्चंस, जिससे कि थोड़ा आइडिया लग जाए कि यार अगर 8 साल का किसी का एक्सपीरियंस है सो व्हाट डायरेक्शन कैन द इंटरव्यूअर टेक, किस डायरेक्शन में जा सकता है इंटरव्यू. तो फॉर माई इंटरव्यू देर वर 4 पैनल मेम्बर्स, एक चेयरमैन सर थे, 1 मेल मेम्बर एंड देन देर 2 फीमेल मेम्बर्स. एंड ऑल्सो दे मतलब कि इन माई इंटरव्यू दे वर चेकिंग अ मिक्स ऑफ बोथ पर्सनैलिटी एज वेल एज माई कंटेंट. दैट इज़ वॉट आई थॉट. जो एक्चुअल में देखा होगा वो तो उनको ही पता है. एंड ओवरऑल भी मुझे लगता है कि सबके लिए यही दो चीज़ें होती हैं कि पर्सनैलिटी भी देखेंगे, कंटेंट भी देखेंगे, दोनों चीज़ें देखेंगे. तो मतलब कि इफ़ इट स्टार्ट्स विद द स्ट्रेस वन विच हैपेंड विद मी, तो आपको काम रहना है कि अच्छा ये नहीं कि वहीं पर ये मतलब क्वेश्चन एंड आंसर ऐसा शुरू हो गया कि नहीं काउंटर रिप्लाइज हो रहे हैं, वैसा नहीं.
काम रहना है, जो भी आपको चीज़ बोलनी है आप कामली बोलिए। और मेरे पे यही था कि अच्छा ठीक है कि डैट आई हैड नॉट टेकन अप एनी कोर्सेज एंड ऑल्सो आई वाज बीइंग क्वेश्चन ऑन डैट, मेरी पोस्ट ग्रेजुएशन या आई एम जस्ट अ ग्रेजुएट, तो उसके ऊपर क्वेश्चनिंग थी। फिर उसके बाद जो मेरे क्वेश्चन थे वो नॉर्मल बैंकिंग रिलेटेड ही, जनरल जो हमारा बैंकिंग का स्ट्रक्चर है उसके ऊपर क्वेश्चन थे, मेरी वर्क प्रोफाइल के ऊपर क्वेश्चन थे। करंट अफेयर्स से मुझसे नहीं पूछा था, जबकि मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट एक दिन पहले ही आई थी, तो वो दूसरे कैंडिडेट से पूछ लिया था। तो वो आपके लक के ऊपर है कि आपसे क्या पूछेंगे, बट ऑब्वियसली यू शुड बी थॉरो विद योर बायो डेटा एंड वॉट एवर यू सी, सी इट विद कन्विक्शन, सी इट विद कॉन्फिडेंस, मेंटेन दैट स्माइल कि अच्छा ठीक है स्ट्रेस आउट नहीं होना है। तो आई थिंक अगर ये सब कुछ कर लेंगे एंड द बेसिक्स के अच्छा ठीक है कि बैठने से पहले आप पूछ रहे हो कि शुड यू सिट डाउन, मतलब कि दीज आर वेरी लिटिल लिटिल थिंग्स, बट इफ़ यू डू इट प्रॉपरली तो आपका खुद का ही कॉन्फिडेंस आ जाता है। बिकॉज अगर मतलब कि अगर आपने नहीं पूछा तो वो आपके बैक ऑफ द माइंड में रह सकते कि अरे मैं तो ऐसे ही बैठ गया था, अरे मैंने लास्ट में थैंक यू नहीं बोला, अब क्या होगा। तो वो सारी छोटी छोटी चीज़ें हमें ध्यान। व्हाट डू यू फील कि तुम्हारे 60 ऑन 75 क्यों आए होंगे? आई थिंक दैट स्ट्रेस इंटरव्यू वर्क इन माई फेवर, हम ऐसा चाहते कि नहीं हमारा कॉर्डियल से इंटरव्यू हो जाए, बट आई थिंक द स्ट्रेस वन वर्क इन माई फेवर, मे बी फिर शायद कुछ एवरेज सही हो जाता, बट आई स्टेड काम एंड ऑल्सो जो क्वेश्चन पूछे थे, मतलब कि कुछ क्वेश्चन का ऐसा था कि वो मेरे माइंड में था कि मतलब कि एक स्ट्रक्चर मेरे दिमाग में ही था कि मैंने स्टार्ट स्पीकिंग देन द इंटरव्यूअर हैड टू स्टॉप मी कि अच्छा ठीक है, मतलब कि शी केम टू नो कि अच्छा ठीक है मुझे इसका आंसर आता है, तो उतना बढ़िया हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। मेरा हर क्वेश्चन में नहीं होता, एक क्वेश्चन में बिल्कुल ऐसा था कि उनको रोकना पड़ा कि नहीं नहीं ठीक है यू नो इट, तो वैसा है। और स्ट्रेस के बाद जो आपके फर्स्ट 1-2 क्वेश्चंस आएंगे उसमें अपना टाइम लो, क्योंकि वो चाहे मैं कितना भी बोल लूँ वो, और हमें पता भी होता है कि हमारा स्ट्रेस चल रहा है, नहीं टेंशन लेनी, पर वो थोड़ा तो नेचुरली है कि आ जाएगा, तो तब भी काम लिया आप सारे क्वेश्चंस को सुनो कि अच्छा ठीक है जो उन्होंने बोलना था बोल दिया, नाउ लेट्स कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस क्वेश्चन, नाउ लेट्स ट्राई टू आंसर इट वेल। सो यू डिड नॉट डू एनी पोस्ट ग्रेजुएशन एंड दे आस्क्ड यू अबाउट द सेम कि यार तुमने ग्रेजुएशन के बाद कुछ नहीं कराया, दैट वर देयर वर्ड्स, हाउ डिड यू टैकल दैट? बिकॉज बहुत लोग पर्सनली भी ले लेते हैं उस चीज़ को, एंड आई हैव पर्सनली गाइडेड अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स कि यार आप कोई कोर्स कर लो अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, पोस्ट ग्रेजुएशन साथ में कर लो जिससे कि दैट क्वेश्चन डजंट अराइज एंड दे डोंट स्टार्ट क्वेश्चनिंग योर क्रेडिबिलिटी। सो हाउ डिड यू डील विद दैट काइंड ऑफ अ क्वेश्चन कि आपने ग्रेजुएशन के बाद कुछ किया नहीं है? ऐसा हो जाए तो बहुत ही बेटर है कि मतलब कि आपने साथ में कुछ ना कुछ कर लिया हो कोर्सेज एंड ऑल। आई डिड नॉट डू, उसका ऑनेस्ट आंसर यही था कि आई वाज प्रिपेयर, मतलब कि वर्किंग भी थी आरबी के लिए, प्रिपेयर भी कर रही थी और क्या क्या करती है, मतलब कि मुझे बिल्कुल जेन्युइन था, करने वाले वो बिल्कुल सही थे अपने पार्ट पे कि अच्छा ठीक है कि नहीं अगर एफर्ट करना होता तो फिर कर ही सकते थे, बट एज ऑनेस्टली तो मतलब मैंने पहले सोचा ही नहीं था आरबीआई के बारे में, वो नहीं कह सकते हम पैनलिस्ट को, बट देन आई स्टेटेड इट ऑनेस्टली ओनली कि आई वाज प्रिपेयरिंग फॉर द आरबीआई एग्जाम, आई वाज आल्सो वर्किंग, तो इन फ्यूचर आई वुड लाइक टू डू, बट फिलहाल तो मैंने नहीं किए, तो वो मैं बिल्कुल ऑनेस्ट ही थी। इनफैक्ट जितना ऑनेस्ट रहेंगे उतना ज़्यादा सही रहेगा कि अच्छा ठीक है कि भाई यही है, वी डू नॉट हैव टू बी स्टूपिड बट वी कैन बी डिप्लोमेटिक कि ये है कि अच्छा ये ऑनेस्टली तो आपको डील करना ही चाहिए, क्योंकि देन दे आर सो मच एक्सपीरियंस, इतने ज़्यादा एस्टीम पैनलिस्ट हैं हमारे, तो उनको पता चल जाता है, तो स्टेइंग ऑनेस्ट इज अ सेफ थिंग टू डू। आई थिंक इस बार एक साइकोमेट्रिक टेस्ट भी हुआ था। जी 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 सर। सो आई हैव सीन लॉट ऑफ गुड स्टूडेंट्स नॉट गेटिंग सच गुड मार्क्स इन द इंटरव्यू एंड वी फेल्ट दैट प्रोबेबली द ऑनेस्टी इज प्लेइंग आउट देयर, बिकॉज कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने वहाँ पे ऐसे आंसर्स दिए जिससे शायद पैनलिस्ट को ऐसा लगेगा दैट दे आर लाइंग, दे आर नॉट बीइंग ऑनेस्ट, और उनको सिंगल डिजिट मार्क्स मिले हैं। तो आई थिंक द स्ट्रेस इंटरव्यू एज यू सेड वर्कड इन योर फेवर एंड योर आइडिया और योर बिलीफ कि मुझे ऑनेस्ट रहना है, नॉट स्टूपिड, ऑनेस्ट एंड रैशनल, आई थिंक दैट वर्कड यू नो ग्रेट इन योर फेवर। बिफोर एंडिंग विद द इंटरव्यू, एनीथिंग दैट यू वुड वॉन्ट टू शेयर विद द एस्पिरेंट्स, एनीथिंग दैट यू फील हैज़ बीन योर एक्सपीरियंस while undergoing the preparation and you feel ki students ko wo mistake nahi karni chahiye ya fir wo ek achhi cheez hai that they should follow? सबसे पहले तो ये कि मतलब कि जब हमें लगता है ना कि प्री नहीं निकला तो लगता है कि अच्छा ठीक है दिस एग्जाम इज नॉट मेंट फॉर अस, तो मेरा तो मल्टीपल टाइम्स नहीं निकला, तो मतलब कि मैं तो बिल्कुल लाइव एग्जांपल हूँ कि ऐसा हो सकता है कि हमारा 3 बार प्री ना निकले और फिर सीधा हमारा फाइनल सिलेक्शन हो जाए, तो ये आई अंडरस्टैंड कि वो बहुत ज़्यादा सेटबैक होता है कि अच्छा प्री भी नहीं निकला, पीपल से कि अच्छा ठीक है कि भाई अच्छा ही हुआ प्री नहीं निकला, वरना तो अगर इंटरव्यू अगर
फाइनल सिलेक्शन 0.25 से रह जाता आप बेटर प्लेस हो कि आपका प्री नहीं निकला, बट दैट डिपेंड्स अपॉन पर्सन टू पर्सन, मतलब वो फीलिंग तो आ ही जाती है कि प्री भी नहीं निकल रहा, ये एग्जाम करना भी है फिर नहीं, बट ऐसा कुछ नहीं है. ऑल्सो द पीयर ग्रुप हेल्प्स की, अच्छा ठीक है, क्योंकि ऐसा हो रहा था कि मतलब कि मेरा प्री नहीं निकल रहा था, बट अगर साथ में तीन बच्चे और मेरे साथ पढ़ रहे हैं उनका निकल रहा था, तो अचीवेबल है, अगर वो कर पा रहे हैं तो आप क्यों नहीं. आई नो अ फ्रेंड की, अच्छा ठीक है, जिनका UPSC है, उनका भी सिमिलर था कि अच्छा प्री कभी नहीं निकला और फिर फाइनल सिलेक्शन हो गया. सो इफ़ यू गेट टू नो अबाउट दोज पीपल, जिनका खुद से बिलीफ आ जाता है वो तो सबसे ही बेस्ट है कि आपको दूसरों से इंस्पिरेशन नहीं लेनी पड़ रही. मुझे थोड़ी बहुत लेनी पड़ जाती है कि अच्छा ठीक है कि भाई इसका हो रहा है तो हमारा भी हो जाएगा, एक ये चीज़. और तीसरी स्ट्रैटेजी, तो वो तो मतलब कि पीपल से रिपीटेडली कि ब्लाइंडली नहीं फॉलो करनी चाहिए, विच दैट इज़ वेरी वेरी ट्रू, कि ठीक है कि आपके लिए कुछ वर्क कर रहा है, किसी के लिए नहीं वर्क कर रहा, कुछ भी फिक्स नहीं है. जो आपके लिए वर्क कर रहा है, जो पहले वर्क करता आया, दैट माइट वर्क, तो वैसे आप करिए. कि जैसे मुझे ऐसा लग रहा था कि नहीं, मुझे कॉन्फिडेंस के लिए बहुत सारे मार्क्स लेने हैं, मे बी वो एडवाइजेबल होता ही ना हो कि अच्छा बहुत सारे मार्क्स हमें लेने चाहिए, बट मुझे वो ठीक लग रहा था उस पॉइंट पर, मैंने किया. तो वैसे आप घरे लोग कहते कि नहीं नहीं एक ही सोर्स को छः सात बारी पढ़िए तभी दिमाग में बैठते तभी पेपर निकलता है, मेरे केस में मुझे नहीं लगा, मैंने नहीं किया. तो वो आप अपना खुद देखिए कि अच्छा व्हाट इज़ वर्किंग फॉर यू. और पहले भी अभी हम सब मतलब कि मैं तो टूअर्स लेट पार्ट ऑफ द एग्ज़ाम थी, बट मे बी द यंगस्टर्स ऑल्सो जो हूँ गिव दिस एग्ज़ाम इन 21-22 ईयर्स, उनकी भी 20-21 साल में आप पूरा तो पढ़ते ही रहे हो, तो आपको पता ही है कुछ बिल्कुल ऐसा अलग तो नहीं है जैसे बोर्ड्स में पढ़े थे. आई नो द अप्रोच एंड एवरीथिंग चेंजेस, बट जो आपका मेथड है वो आप सेम रख सकते हो, कि आपको पता है कि नहीं नहीं आपको टेंशन हो जाती है, तो इट्स नॉर्मल कि अगर इसमें भी टेंशन हो रही है, कोई नई बात नहीं है. तो ट्रस्ट योर सेल्फ, ट्रस्ट योर सोर्सेस कि जो हम पढ़ रहे हैं वो ठीक है, तो वो इम्पॉर्टेंट है. ऑल्सो जैसे मैंने पहले भी कहा कि थोड़ा चिल करना भी इम्पॉर्टेंट है, वो वाली चीज़ नहीं आनी चाहिए कि अच्छा ठीक है कि भाई मैं ये क्या कर रहा था क्या नहीं कर रहा, ऑब्जेक्टिव क्लियर हूँ. सो दैट इज़ ऑल. Thanks a lot. I think what she's brought about, the point that she's made up very, very important. Ki, this is not the end of life, and this is not everything in your life. It is one very small part of your career or your life. Toh usko waise hi lein toh better hai. Sure. Not taking it as do it all and have it all. Okay. So before ending, I have a small gift for you. So whoever, all the students who clear. उनके लिए एक छोटा सा चीज है विच इज वेरी पर्सनल ऑल्सो. थैंक यू. सो हियर इज अ बुक, बिकॉज वी बीन टॉकिंग अबाउट मेंटल हेल्थ अ लॉट, एंड आई रेड दिस व्हेन इट केम आउट एंड आई रियली लाइक्ड इट. तो मैंने सोचा कि इफ यू हैव नॉट रेड इट, दैट्स गुड. सो इफ यू हैव नॉट रेड इट, देन आई थिंक, एंड वी ऑल्सो टॉक्ड अ लॉट अबाउट मेंटल हेल्थ इनडायरेक्टली, सो आई थिंक यू विल लव इट. That's all. Thanks a lot, Parveen, for coming online and sharing your views and your experiences. I think all the students are going to be very, very helpful for this. Thank you, sir.